सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सभी का वेलकम है पूनम कौर रेसिपीज में। तो फ्रेंड्स, देर ना करते हुए चलिए हम अपनी आज की रेसिपी को बनाना। तो फ्रेंड्स, आज की जो रेसिपी है वो है चना दाल वड़े, जिसे बनाना जितना ही आसान है वो उतने ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने 1 कप चना दाल ले ली थी, जिसे मैंने अच्छी तरह से धोकर साफ कर लिया था। उसके बाद 4 से 5 घंटे तक हम इसे पानी में भिगो देंगे। 4 से 5 घंटे में ये अच्छी तरह से फूल कर तैयार हो जाएगी। उसके बाद हम इस दाल को एक मिक्सर जार में डाल देंगे। हम इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, हम सिर्फ दाल डालकर इसे पीसेंगे। साथ ही इसमें एक तीखेपन का फ्लेवर आ जाए, इसके लिए मैंने यहाँ पर 2 हरी मिर्च भी डाल दी है। इसका ढक्कन का जार लगाएंगे और इसे पीस लेंगे। हमें जो दाल पीस कर तैयार करनी है वो बिल्कुल बारीक नहीं होनी चाहिए, हल्की दरदरी हो। मतलब अगर दाल के कुछ साबुत दाने भी आपको दिखाई दें तो कोई बात नहीं, बिल्कुल बारीक हम इसे नहीं पीसेंगे। तो अब ये देखिए, ये हमारा मिक्सचर बिल्कुल रेडी है। हरी मिर्च भी पिसी जा चुकी हैं। तो अब हम इसमें कुछ चीज़ें डाल लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक प्याज को बिल्कुल बारीक टुकड़ों में काट लिया था, वो डाल दिया। काफ़ी सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया हम इसमें डाल देंगे। उसके साथ ही यहाँ पे मैंने करी पत्तों को तोड़कर डाल दिया है। अब यहाँ पे मैं डालूंगी आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, पिसी हुई काली मिर्च है ये। साथ ही हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। नमक हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार, या 1 छोटा चम्मच। बहुत बेसिक सी चीज़ों का इसमें इस्तेमाल होगा। बस जो भी चीज़ें हमें चाहिए थी वो सब हमने इसमें डाल दी। अब हम इन सबको कर लेते हैं मिक्स। बहुत अच्छी तरह से आप इसे मिक्स कर लीजिए। बड़ी आसान रेसिपी, बहुत ही बेसिक है इसे बनाना। इसे मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, हाथों पे इस तरह से पानी लगाएंगे, देखिए, ताकि जो ये दाल का मिश्रण है ये हमारे हाथों में बिल्कुल चिपके ना। और इस तरह से दाल का मिश्रण लेकर उसे सेट करेंगे। पहले हाथों में इस तरह से गोल करेंगे। वैसे शेप तो आपकी मर्जी है, आप जो चाहें दे सकते हैं, बट यहाँ पे आज मैंने इसे मेदू वड़े टाइप की शेप दी है। पहले से गोल पैटी की तरह बना देंगे, हाथों से प्रेस कर कर, फिर इस तरह से उंगली को पानी में भिगोकर इस तरह से इसमें गोल करेंगे। देखिए, बस ध्यान ये दीजिएगा कि आप इसे अच्छी तरह से सेट करें, इसमें क्रैक्स ना हो। अब बस दूसरी ओर हमने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल हमारा अच्छा गरम होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गरम भी ना हो, ठंडा भी ना हो, मीडियम गरम हो। और उसके बाद इन वड़ों को हम लो टू मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे, क्योंकि इनकी थिकनेस थोड़ी ज़्यादा होती है। ये देखिए, सभी वड़े हमने इसमें डाल दिए। अब लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे फ्राई करेंगे। पहले आप एक साइड से इन्हें अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाने दीजिए। उसके बाद हम इन्हें 7 से 8 मिनट के बाद टर्न करेंगे। मतलब हमें इन्हें लगातार टर्न नहीं करना, बहुत कम हम इन्हें टर्न करेंगे। जब आप देखें कि दोनों साइड से जो इनका कलर है वो बहुत अच्छा क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन हो गया है, बिल्कुल लो फ्लेम पर, तब आप इन्हें बाहर निकाल सकते हैं। ये देखिए, इनका कलर कितना चेंज हो चुका है, बिल्कुल अच्छी तरह से चेंज हो चुका है। और ये जो रेसिपी है बहुत ही आसान है और बहुत यूनिक है। आप इसे जब भी बनाएंगे ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो अब हम इसे किचन टॉवल पर बाहर निकाल लेते हैं। आप इसे हरे धनिया की चटनी के साथ, नारियल की चटनी के साथ, किसी के साथ भी सर्व कीजिए, सभी को बहुत पसंद आएगी। साथ ही बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। तो मैं इसे सर्व कर लेती हूँ और इसके ऊपर हम डालेंगे काफ़ी सारा चाट मसाला, ताकि जो इसका फ्लेवर है वो बहुत अच्छा हो जाए। साथ ही ये जो हमारे वड़े हैं ये ऑयल को भी बहुत कम अब्सॉर्ब करते हैं, तो सभी को बहुत पसंद आएंगी। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हमने इसे सॉस के साथ सर्व कर लिया और थोड़ा सा ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे चाट मसाला। इसे बनाना बहुत ही आसान है, आप इसे अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर लिख के बताइएगा कि आपने ट्राई की रेसिपी, तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए। वीडियो के पीछे बहुत मेहनत होती है। अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, वहां पर क्लिक करते ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, ताकि आपके पास मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आ सके। तो अब मैं आपके साथ मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।